अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे इमीडिएटली सब्सक्राइब करें। नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको सारे नए वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इसके साथ साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना भी ना भूलें। Do you know? हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल #DoYouKnow। तो क्या आप लोग जानते हैं कि खर्राटे लेना यानी कि स्नोरिंग एक तरह का स्लीप डिसऑर्डर है। जी हाँ, ये एक तरह की बीमारी है। ये इतनी कॉमन है कि हमने अपनी लाइफ में किसी ना किसी को तो ये प्रॉब्लम से फेस करते हुए देखा ही होता है। तो आइए आज के वीडियो में हम जानते हैं इसके क्या कारण होते हैं, क्या लक्षण होते हैं और कब हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए ट्रीटमेंट। तो सबसे पहले मैं बताती हूँ इसको मेडिकल टर्म में क्या कहते हैं। जी हाँ, खर्राटों को मेडिकल टर्म में कहते हैं OSA यानी कि ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, जिसमें हम जब सो रहे होते हैं तो ऑब्स्ट्रक्शन के कारण हम सही तरीके से सांस नहीं ले पाते हैं। इस वजह से खर्राटों जैसी आवाज आती है। तो इसके कारण क्या क्या होते हैं? इसके प्रमुख कारण होते हैं अल्कोहल का सेवन करना। जी हाँ, जो लोग किसी भी तरह का नशा करते हैं या फिर अल्कोहल पीते हैं उनके लिए ये बहुत बड़ा खतरा होता है। दूसरा इसका कारण होता है साइनस का प्रॉब्लम, जिनकी नोज हमेशा ब्लॉक होती है या फिर सांस नहीं ले पाते वो ठीक तरीके से, उनको भी स्नोरिंग की शिकायत होती है। तीसरा होता है ओवरवेट लोगों को, जो बहुत ही ज्यादा जिनका वजन होता है उनको भी सोने के समय ये परेशानी हो सकती है। तो इसके लक्षण है सोने के समय आवाज आना या फिर बीच बीच में सांस भी रुक जाना। जी हाँ, जब अगर आपकी सोते समय सांस रुक जा रही है तब आपको डॉक्टर के पास जरूर जाना चाहिए। तो डॉक्टर इसका कैसे कैसे परीक्षण करते हैं किसी पेशेंट को देख के कि इसको किस हद तक ये बीमारी है। इसमें एक्सरे किया जाता है या फिर सीटी स्कैन, MRI भी कर सकते हैं कि एयरवे जो होता है नाक से लेके वो किस तरीके से ब्लॉक है, किस हद तक ब्लॉक है। और कॉमनली डॉक्टर स्लीप टेस्ट करते हैं। जी हाँ, जिसमें इंसान को सोने के लिए बोला जाता है और उसकी नींद के समय उसकी जो गतिविधियां हैं उसको मॉनिटर किया जाता है कि वो किस तरीके से सांस ले रहा है और वो उसे कोई तकलीफ तो नहीं हो रही है सांस लेने में, और वो कितनी आवाज कर रहा है खर्राटों जैसी। ये सब कुछ इवेल्युएट किया जाता है और इसके हिसाब से डॉक्टर जो होता है दवाई देता है। इसके कुछ होम रेमेडीज भी होते हैं जो हम लोग ट्राई कर सकते हैं डॉक्टर के पास जाने से पहले। सबसे पीठ के बल नहीं सोना चाहिए। कोशिश करें कि पेट के बल सोएं, नहीं तो साइड से सोएं। आप अपना बिस्तर सिर की तरफ से थोड़ा ऊंचा भी कर सकते हैं, यह भी बहुत ही कारगर होता है इस परेशानी को दूर करने में। और सबसे पहले अल्कोहल और स्मोकिंग को छोड़ दें, बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं कंज्यूम करें अल्कोहल। और रोजाना एक्सरसाइज करें। अगर आप एक्सरसाइज करेंगे तो आपको नींद अच्छी आएगी। और इसका मेजर ये एक और प्रॉब्लम होता है, अगर हम ठीक तरीके से अपनी नींद नहीं ले रहे हैं तो जब हमें एक गहरी अच्छी नींद आएगी तो ये प्रॉब्लम भी धीरे धीरे सॉल्व हो जाती है। इसके अलावा मार्केट में थोड़े नेजल स्ट्रिप्स और स्प्रे भी अवेलेबल है, होम्योपैथिक ट्रीटमेंट अवेलेबल है अगर आप कोई ऑल्टरनेटिव चीज ढूंढना चाहते हैं एलोपैथिक मेडिसिन के अलावा, तो ये सब कुछ ट्राई कर सकते हैं। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहे मेरे चैनल पे #DoYouKnow। इसके साथ साथ मेरे बाकी वीडियोस को भी देखना ना भूलें। इन्हें अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि ये यूज़फुल इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिल सके।